एक आदमी ने अपनी जान जोखिम में डालकर आखिरकार उस खतरनाक चट्टान से वो जड़ी बूटी तोड़ ही ली, लेकिन जैसे ही वो ऊपर चढ़ने लगा, रस्सी से बंधा पेड़ जमीन से उखड़ गया। वो गिरते गिरते चट्टान पकड़ पाया, मगर अब रस्सी छोड़नी पड़ी और ऊपर जाने का कोई रास्ता नहीं था। उसकी हालत नाजुक थी। उसने मदद के लिए चिल्लाया। ऊपर खड़ी सुसान के पास कोई और चारा नहीं था। उसने अपने सारे कपड़े उतारे, एक एक कर बांधकर नीचे फेंके, लेकिन लंबाई कम थी। आखिरी में उसने अपना आखिरी कपड़ा भी फेंक दिया। अब रॉबिन्सन कपड़ों की रस्सी पकड़कर धीरे धीरे ऊपर चढ़ने लगा, हर कदम संभलकर, हर सांस मौत के साए में। जैसे तैसे वो ऊपर पहुंचा। सुसान ने उसे रोक दिया। वो पूरी तरह नग्न थी, लेकिन 10 साल से अकेले जी रहा रॉबिन्सन शांत था। उसने कपड़े लौटाए और दूसरी ओर मुड़ गया। दोनों भागे ट्री हाउस की ओर, लेकिन वहां फ्राइडे गायब थी। अचानक छत पर एक तीर सुसान को चीरता हुआ निकला, फिर एक और। रॉबिन्सन ने फौरन डिफेंस सिस्टम ऑन किया और सुसान को लेकर भागा। अब उन्हें कोई हल निकालना था। रॉबिन्सन ने एक सुई, कुछ पंख और बेहोशी की दवा से एक खतरनाक फ्लाइंग डार्ट बनाया। वहीं सुसान ने जंगल की जहरीली जड़ी बूटी से जाए डू याव तैयार किया। तभी रॉबिन्सन को सुसान के हाथ पर वापस जख्म दिखा। उसने धीरे से उसकी पट्टी की और पहली बार सुसान की आंखों में झलक आई भरोसे और प्यार की। तभी फिर आ गई फ्राइडे, और इस बार उसने पेड़ के घर की रस्सी ही काट। रॉबिन्सन बेहोश और फ्राइडे तीर से हमला करने को तैयार। एन वक्त पर सुसान ने उसे रोका। रॉबिन्सन ने पुरानी यादें ताजा की और फ्राइडे कुछ पल को शांत हो गई, लेकिन जहर का असर गहरा था। उसने रॉबिन्सन को उसके पिता समझ लिया और बिना कुछ किए चली गई। दोनों फिर पहुंचे छत पर। नया प्लान बना, मगर सुसान ने मना कर। तब उसने नाटक किया, रॉबिन्सन पर बंदूक तान दी और बोली, मैं इसे मार दूंगी। फ्राइडे सामने आ गई और कहा, इसे तो मैं मारूंगी, लेकिन सुसान ने पहले ही गोली चला दी। फ्राइडे जमीन पर थी, लेकिन भ्रम में। तभी रॉबिन्सन ने फ्लाइंग डार्ट चलाया। फ्राइडे बेहोश। दोनों ने तुरंत जीए डू याव दी। अब सुसान की नजरों में रॉबिन्सन के लिए प्यार साफ दिख रहा था, लेकिन जब उसने जाना कि रॉबिन्सन का दिल पहले ही किसी के लिए धड़कता है, उसने अपने जज्बात अपने दिल में दबा लिए। और जब सुसान चली गई, फ्राइडे की आंख खुली, पर अब वो कुछ भी याद नहीं रख